नमस्कार, मैं शालिनी और आप देख रहे हैं वंदे भारत लाइव टीवी न्यूज चैनल धाराशिव। आइए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर। हमारे अखंड भारत लाइव टीवी न्यूज चैनल के आइडियल पत्रकार संगठन के कोषाध्यक्ष और लाइव रिपोर्टर संजय चव्हाण की लाइव खबर छापता है, छुपाता नहीं। संजय चव्हाण की कलम से उगता सच। महाराष्ट्र में मूसलधार बारिश का इशारा, 4 दिन धोखे के नांदेड़, परभणी, जालना, वर्धा, वाशिम, नासिक, धाराशिव ये जिले में अति मूसलधार बारिश की संभावना। 4 दिन धोखे की ये संभावना, इन जिलों में रेड अलर्ट जारी। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए वंदे भारत लाइव टीवी न्यूज चैनल धाराशिव।